नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सब। परी की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्ची हल्दी और आदि का हलवा। ये खाने में तो स्वादिष्ट लगती हैं, बल्कि जिन लोगों को कमर में दर्द, घुटनों में दर्द है, उन लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये हलवा। वैसे तो ये ठंड में बनती है, मगर मेरे पास ये कच्ची हल्दी बचा हुआ था, तो मैंने सोचा ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। तो यहाँ पर ले लिए 500 ग्राम कच्ची हल्दी और 500 ग्राम आदि लिए हैं। इनको हम अच्छे से छिलका निकाल लेंगे। तो इस तरह से आदि और हल्दी का हम छिलका निकाल लेंगे। तो आदि और हल्दी का अच्छे से हमने छील कर अच्छे से धो लिए हैं। अब इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे ताकि पीसने में आसानी हो जाए। तो इस तरह से सारे हम काट लेंगे। तो आदि और हल्दी को हमने अच्छे से काट लिया। अब यहाँ पर 100 ग्राम किशमिश को अच्छे से हम भिगो कर रख दिए। तो ये अच्छे से फूल गया है, तो इसे भी हम पीस लेंगे। तो सबसे पहले हम किशमिश को पीसेंगे। तो यहाँ पे लिए एक जार, अब इसमें डाल देंगे हम किशमिश और इसको हम पीस लेंगे। तो किशमिश को हमने पीस कर निकाल लिए। आप अपने मनपसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। अब उसी जार के अंदर डाल देंगे हम आदि। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसको भी हम पीस लेंगे। तो आदि को हमें एकदम फाइन पीसना है। देखिए आदि भी हमने अच्छे से पीस लिए हैं। तो इसे भी हम निकाल लेंगे। अब उसी जार के अंदर हम हल्दी को डाल देंगे और इसे भी पीस लेंगे। तो हल्दी भी हमने पीस लिए हैं। तो आदि, हल्दी और किशमिश को हमने अच्छे से पीस कर तैयार कर लिया है। अब गैस पे चढ़ा देंगे कढ़ाई। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है, तो इसमें डाल देंगे हम तेल। तेल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और आप इसे घी में भी बना सकते हैं। हम इसे तेल में बना रहे हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है, तो इसमें डाल देंगे आधी चम्मच जीरा। अब जीरे को हम अच्छे से पकने देंगे। जीरा हमारा अच्छे से पक गया है, तो इसमें डाल देंगे हम पिसी हुई हल्दी। तो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, हम एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो इसके छींटे पड़ने लगेंगे। तो सारे हल्दी हमने डाल दिए। अब धीमी आंच पे इसको हम पकाते रहेंगे लगातार। और जब भी आप हल्दी का हलवा बनाए तो गाढ़ा कढ़ाई ले। तो इस तरह से चलाते हुए भुनना है। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे चिपक जाएगा। तो इस तरह से लगातार हम भूनते रहेंगे। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक ये हल्दी हमारा अलग अलग ना हो जाए। हल्दी को भुने हुए हमें 10 मिनट हो चुके हैं। तो थोड़ा देर इसे हमें और पकाना है। हल्दी हमारा अच्छे से भुन गया है, इसमें से तेल भी छोड़ दिया है। तो अब इसमें डाल देंगे हम पीसी हुई आदि, और आदि को अच्छे से मिक्स करके भूनेंगे हम। तो इसी तरह से लगातार हमें भूनना है ताकि हल्दी अच्छे से भून जाए और इसका कच्चापन भी हट जाए। अब यहाँ पर लिए हम 700 ग्राम गुड़, और गुड़ को हम इस तरह से कट कर लेंगे।
सारे गुड़ को हम कट करके रख लिए हैं। अब आदि भी हमारा अच्छे से भून गया है, तो इसमें डाल देंगे पिसी हुई किशमिश, और किशमिश डालकर हम थोड़ा सा भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे। किशमिश भी हमारा हल्का सा भून गया है। तो अब इसमें डाल देंगे हम गुड़, जिसे कट करके हम रखे थे। तो गुड़ डालकर ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं, हल्का सा पानी डालेंगे ताकि गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो गुड़ डालकर हमें थोड़ा सा पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो गुड़ ज़्यादा पाक हो जाएगा। तो इस तरह से हमें थोड़ा सा पकाना है। तो गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है, इसे थोड़ा देर और पकाएंगे हम। तो हलवा हमारा तैयार हो गया। अब गैस को हम कर देंगे बंद। अब इसे निकाल लेंगे हम एक बर्तन में। तो यहाँ पे एक बॉल लिया है, इसके अंदर सारे हलवा हम निकाल लेंगे। तो तैयार है हमारा हल्दी का हलवा। तो आप इसे घर पे ज़रूर से बनाइएगा, और मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।